जान हैप्पी वैलेंटाइन डे। बिलाल, इधर आ मोइज, बैठ यार। और मोइज ये देख, ये तेरी नई भाभी। आज वैलेंटाइन डे है ना, हम एक दूसरे को प्रपोज कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम भाभी। यार बिलाल, तुझे मैं एक बात बताने आया हूँ। साथ वाले पार्क से ना मैंने एक जोड़ा पकड़ा है और उसकी मैंने वीडियो बना ली है। अच्छा, वाकई? दिखा वीडियो। यार क्या है ऐसा इस वीडियो में जो तू परेशान हो गया? बता भी। आगे क्या हुआ ये जानने के लिए पार्ट 2 आईडी में है, लाजमी विजिट करें।